सो गाइस अभी कुछ बच्चे बैठे हैं यहाँ पर और शाम का समय है 5 बजे का, ये लोग चिल कर रहे हैं, तो उनसे बात करते हैं कि कोटा के माहौल के ऊपर और कोटा के इस बारे में कि ये अपना स्ट्रेस कैसे रिलीज करते हो। आ जाओ मेरे साथ। सो हेलो गाइस, हाउ आर यू? I am fine. Oh, great. तो सबसे पहले आप अपना नाम बता दो सब, है ना? शांतनु, शिवम कुमार, सौरभ, यश, रजत विनायक। श्रीकांत कुमार यादव। ओके सो आप लोग कोटा में 11th में हो अभी, है ना? तो जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हो। तो सबसे पहला मेरा क्वेश्चन है, कोटा आपको अपने होम टाउन से यहाँ लेकर क्यों आया? ऐसा क्या है कोटा में जो आपके होम टाउन में नहीं है? पढ़ाई का माहौल यहाँ बनता है। यहाँ पर लोगों ने भेज दिया। कुछ पूछा मैंने कुछ। पापा ने भेजा। पढ़ने के लिए अच्छी जगह इसलिए आया। क्यों, माहौल मिलता है या टीचर? टीचर्स भी अच्छे हैं, माहौल भी अच्छा है और रेजिडेंस का नाम भी अच्छा है। आप बताओ। तो करना परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से। मतलब यहाँ पे माहौल भी अच्छा है और अदर जगह से मतलब यहाँ पे अच्छा पढ़ाई होता है, ये कोटा फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि अभी कोटा में सीन क्या हो रहा है कि हम लोग पढ़ाई तो करते हैं पर थोड़ा मेंटली प्रेशर ले लेते हैं अपने ऊपर, है ना? तो आप अपना मेंटल प्रेशर कैसे रिलीज करते हो, कैसे अपने को रिलैक्स करके पढ़ाई करते हो? हम मूवीज देखते हैं जब भी स्ट्रेस होता है तो। संडे को थोड़ा एंजॉय कर लेते हैं, कहाँ जाते हैं एंजॉय करने? पार्क में चले जाते हैं कभी। पार्क में जाते हो कि मॉल चले जाते हो? नहीं, पार्क में। आगे जाते हो? हाँ। पढ़ाई मतलब लिमिट में करो, इतना मत करो कि स्ट्रेस हो जाए बस, और एक्सरसाइज कंटिन्यू करो बस। एक्सरसाइज करते हो आप? हाँ, रोज सुबह में मॉर्निंग एक्सरसाइज, फिर मतलब जब समय मिले तो मतलब फोन में ज़्यादा अट्रैक्शन नहीं करना है। जब पढ़ लेते नहीं समय मिले पढ़ने के बाद तो थोड़ा इधर मतलब इधर उधर से एक्सरसाइज करना चाहिए, बाहर घूमना चाहिए, बस वही हम लोग करते हैं। यही। सो थैंक यू सो मच गाइस फॉर द इंटरेक्शन। थैंक यू। हाय, क्या नाम है आपका? मोनिशा, ओके सो आप क्या पढ़ रहे हो अभी? पी ब्लॉक एलिमेंट्स। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। ओके, कौन से क्लास में अभी आप? 12th। 12th में हो? 12th में हो आप? ओके सो अभी आपका जेईई मेंस का एग्जाम की डेट आ चुकी है, तो आपको कैसा क्या रिएक्शन रहा आपका एकदम से जेईई मेंस की डेट? रिएक्शन तो यही था, मतलब बहुत शौक हुआ था क्योंकि अचानक से दे दिया ना इन्होंने डेट। 1 महीने मतलब डेट 2 महीने पहले देते हैं डेट, तो इस बार उन्होंने ज्यादा जल्दी दे दिया। तो आपकी तैयारी है जेईई मेंस के लिए इस बार? तैयारी तो चल ही रही है अभी। तैयारी तो चल रही है। तो कोटा ऐसा क्या माहौल देता है कि हम बहुत सारे बच्चे यहाँ पे पढ़ने आते हैं? कोटा में ये जो कोचिंग वाला एरिया है, यहाँ पे माहौल बच्चों को मिल जाता है पढ़ने के लिए। अभी मैं तो नहीं पढ़ती हूँ हॉस्टल में, लेकिन मेरे हॉस्टल वाले बच्चे बताते हैं, मतलब मेरे फ्रेंड्स वगैरह, कि वो लोग कैसे ग्रुप स्टडीज वगैरह कर लेते हैं रेजोनेंस में आके। और यहाँ कोचिंग्स में, मुझे दूसरी कोचिंग्स का नहीं पता, पर रेजोनेंस में स्टडी रूम्स वगैरह हैं, तो यहाँ पे आके बच्चे पढ़ लेते हैं और फैकल्टी भी बहुत अच्छी है। तो कोटा में आप पढ़ रहे हो, है ना? और कोटा में कहीं ना कहीं स्ट्रेस फील होता है हमें थोड़ा सा जब हम पढ़ाई कर रहे होते हैं, क्योंकि कंपटीशन होता है। तो आप अपने आप को स्ट्रेस फ्री कैसे रखते हो? स्ट्रेस फ्री होने के लिए मैं एक तो मेरे फ्रेंड से बात कर लेती हूँ, और मैं क्या फैमिली के साथ ही रहती हूँ, तो मुझे वो लोग सपोर्ट करते हैं। टीचर्स भी बहुत सपोर्ट करते हैं, मोटिवेशन भी देते रहते हैं टाइम टू टाइम। ओके सो ऑल द बेस्ट एंड थैंक यू सो मच। सो फर्स्ट ऑफ ऑल योर नेम एंड आप कहाँ से हो? मेरा नाम है हर्षित गुप्ता एंड मैं भवानी मंडी राजस्थान से हूँ। ओके सो आप कोटा में पढ़ने आए हो, अभी आप 11th क्लास में, है ना? तो आप कोटा में क्यों पढ़ने आए हो? कोटा आपको ऐसा क्या देता है कि आपको कोटा आना पड़ा पढ़ने के लिए? कोटा में माहौल है पढ़ने का, अब जैसे बाकी जगह इतने बच्चे नहीं है, यहाँ पे पूरे सराउंडिंग अपने बच्चे ही बच्चे हैं, एंड यहाँ पे बेस्ट इंस्टीट्यूट है पूरे ऑल ओवर इंडिया, तो यही इसलिए पढ़ना है। और मुझे आप एक बात बताओ, आप कोटा में भी पढ़ रहे हो, मंडे टू सैटरडे पढ़ते हो, तो संडे को आप खेलने कूदने भी जाते हो या सिर्फ पढ़ाई करते हो दिन भर? मैं ऐसे तो डेली 1 घंटा बैडमिंटन खेलता हूँ मैं। डेली 1 घंटा? ये आपकी बहुत अच्छी हैबिट है, इससे आप स्ट्रेस फ्री रहोगे। अब जो कोटा में कुछ बच्चे थोड़े स्ट्रेस में आ जाते हैं, टेंशन लेते हैं, आपको लगा होगा थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव माहौल है, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे, क्या करना चाहिए? उनको अब उनके जो फन एक्टिविटी है वो करनी चाहिए, जिनसे उनका स्ट्रेस रिलीज होता है। अब हर किसी का अलग अलग होता है, किसी को बुक रीड अच्छा लगता है, किसी को खेलना अच्छा लगता है, किसी को यूट्यूब चलाना। तो अदर एक्टिविटीज करो, कुछ तो करो। थैंक यू सो मच।